भाई लोग स्किप मत करना भाई, प्लीज़ भाई स्किप मत करना भाई। मैं कितना दिन से वीडियो डाल रहा हूँ लेकिन सिर्फ 3-4 व्यूज़ ही आ पाता है मुश्किल से, और लाइक तो 1-2 ही सिर्फ आ पाता है भाई। इतना ख़राब वीडियो डालते हैं भाई कि मेरा इतना मतलब आप लोग नहीं देखते हो भाई। प्लीज़ भाई सपोर्ट कर दिया करो भाई। एक सब्सक्राइब और एक लाइक से आप लोगों का कुछ नहीं होने वाला है भाई, प्लीज़ कर देना भाई, इतना सपोर्ट कर दिया करो भाई हम जैसे छोटे यूट्यूबर को भी। प्लीज़ भाई एक सब्सक्राइब और एक लाइक कर देना भाई प्लीज़।